Hello students, welcome to Ganesh Coaching of Education. Today we will discuss about the mirror formula. Okay? Mirror formula. Mirror formula is a mathematical relationship between object distance, image distance and the focal length of the spherical mirror. कौन कहली mirror formula is a mathematical relationship between object distance, image distance and focal length of the spherical mirror. Okay. Here mathematically we can write it as 1 by u plus 1 by v equal to 1 by f, where u is your object distance v is your image distance and f is your focal length of the spherical mirror okay then what is object distance is the distance from the mirror means pole of the mirror to the object suppose here is your concave mirror here is the pole here is an object is placed on the principal axis then object distance is the distance between B and P means pole of the mirror and the place where object is present Similarly, image distance is the distance of the image from the pole of the mirror. Focal length, we have said that focal length is the distance between the principal focus and the pole of the mirror. We know that all the distances measure from the pole of the spherical mirror. Okay? तले कौन पढ़ी हमें मिरर फॉर्मूला कौन 1 by u plus 1 by v equal to 1 by f means 1 by object distance 1 by object distance plus 1 by image distance equal to 1 by focal length this formula is valid for both concave and convex mirror whether the object is virtual or real इमेज इज वर्चुअल और रियल तुम्हार इमेज जो रियल है था कि वर्चुअल हो बोथ कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स मिरर पर दिस मिरर फॉर्मूला इज वैलिड है कौन पढ़ी मिरर फॉर्मूला इज ए मैथमेटिकल रिलेशनशिप बिटवीन ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यू यू नहीं जे इमेज डिस्टेंस भी एंड द फोकल लेंथ एफ ऑफ द स्फेरिकल मिरर दैट इज 1 बाय ऑब्जेक्ट डिस्टेंस प्लस 1 बाय इमेज डिस्टेंस इक्वल टू 1 बाय फोकल लेंथ Okay, now we will do the derivation for both concave mirror and convex mirror. Both concave mirror, convex mirror पर हमें derivation करेंगे. देखो, derivation of mirror formula. For concave mirror producing real image. हमें कौन पढ़ी क्या आसती concave mirror produces both real image and virtual image. तो real image हमको कौन करवा प्रड्यूस करता डेरिवेशन बाहर करवा मिरर फॉर्मूला हियर इज योर कॉनकेव मिरर हमें कौन कही आउटर बल्ज्ड पार्ट इज योर सिल्वर पॉलिश्ड है हियर इज योर प्रिंसिपल एक्सिस द इमेजिनरी लाइन व्हिच पासेस थ्रू द प्रिंसिपल सॉरी पासेस थ्रू द पोल ऑफ द मिरर एंड द रेडियस सेंटर ऑफ कर्वेचर थ्रू रे जाय पास करबा हम त कोन कहबा प्रिंसिपल एक्सिस ओके कंसीडर एन ऑब्जेक्ट
AB. Consider an object AB is placed on the principal axis beyond center of curvature. कौन कहली? Consider an object AB is placed on the principal axis beyond center of curvature. आम पढ़ी आसचे है जे जदि ऑब्जेक्ट रो पोजीशन बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर हबो इन केस ऑफ कॉनकेव मिरर ताले इमेज रो पोजीशन कोन हबो बिटवीन सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड प्रिंसिपल फोकस बिटवीन सी एंड एफ हला देखो तापर कोन हबो A ray, AM, AM is the ray which is coming from object AB. A ray AM which is coming from object AB parallel to principal axis after reflection from the spherical mirror. Here the spherical mirror is your concave mirror. A ray AM coming from object AB which is parallel to the principal axis after reflection from the concave mirror will pass through the principal focus ame padhi gasche khali concave mirror case re no even convex mirror re kon convex mirror re it will appear as come from the principal focus hala jo re tamara principal axis ko parallel he ki incident hobo reflected reflection pare kon hobo se reflected re प्रिंसिपल फोकस देखिए पास करी हला तापर एबे कौन करिया देखो एनादर रे एपी एनादर रे एपी इंसिडेंट ऑन द पोल ऑफ द मिरर आफ्टर रिफ्लेक्शन Another ray AP which is incident on the pole of the mirror after getting reflection from the concave mirror it will reflect as P A dash ray hala tane P A dash ray amar kon he gala reflected ray ta corresponding incident ray amar ki hala AP AP is your incident ray आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल फॉलो द लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन आम पढ़ी आसते रूल्स फॉर ड्राइंग इमेजेस इन केस ऑफ कॉनकेव मिरर लास्ट पॉइंट आमर कौन थी ए रे व्हिच इज इंसिडेंट ऑन द पोल ऑफ द मिरर आफ्टर गेटिंग रिफ्लेक्शन द रिफ्लेक्टेड रे विल फॉलो द लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन तेल कौन हम रिफ्लेक्टेड रे आमर कौ लॉ फॉलो कर लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन सेकेंड पीट आमर कौन थी इन अकॉर्डिंग्स टू द लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन The incidence angle or the angle of incidence must be equal to the angle of reflection. Here angle of incidence amar ki hebo A P B. Eta dekho principal axis amar e jo ei jo ei point re P point re reflection la ta pai se kon kor kaam koribo normal hisab re kaam koribo hala tahale eti kon heijibo dekho angle A P B equal to angle एंगेल हम देख ता पूर्व ये देख जो पॉइंट रे द टू रिफ्लेक्टेड रे रिफ्लेक्टेड रे किए किए है गोटे एम क्यू है एम क्यू इज वन रिफ्लेक्टेड रे पी ए डैश इज योर एन अदर रिफ्लेक्टेड रे द मीटिंग पॉइंट कौन ए डैश इटे कौन हम ए डैश है हाँ आउ गोटे तुम सेंटर ऑफ कर्वेचर देखिए पास कर हेला सेंटर ऑफ कर्वेचर थ्रो रे जो रे पास करी हमें कौन कहते रिफ्लेक्शन पर कौन हम इट रिट्रेसेस द सेम पाथ नहीं रिटर्न कर जो पॉइंट मीटिंग पॉइंट हेला से कौन हम इमेज प्रोड्यूस हम दैट इज ए डैश बी डैश है द टू रिफ्लेक्टेड रे एम क्यू एंड पी ए डैश मीटिंग पॉइंट इज योर ए डैश हियर ए डैश बी डैश इज द रियल इमेज ऑफ ऑब्जेक्ट ए बी A dash B dash is the real image of object.
ए बी हाँ हियर लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन अनुसार कौन है ए पी बी एंगल इक्वल टू बी डैश पी ए डैश एंगल और ए डैश पी बी डैश एंगल कौन पर इक्वल है एंगल ऑफ इंसिडेंस इक्वल टू एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन इट विल फॉलो द लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन है जानी है फर्स्ट कौन है कंसीडर एन ऑब्जेक्ट ए बी इज प्लेस्ड ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस बियॉन्ड द सेंटर ऑफ कर्वेचर ऑफ द स्फेरिकल मिरर हैविंग स्मॉल अपर्चर देखो ये आम जूम कर देखुजे है एक्चुअली ये दिस इज योर स्मॉल अपर्चर है नेक्स्ट ए रे ए एम फ्रॉम द ऑब्जेक्ट ए बी ए रे कम्स फ्रॉम ऑब्जेक्ट ए बी व्हिच इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर गेटिंग रिफ्लेक्शन फ्रॉम द स्फेरिकल मिरर और कॉनकेव मिरर ओके इट विल पास थ्रू द प्रिंसिपल फोकस एफ सेकेंड पॉइंट थर्ड पॉइंट इज योर अनदर रे ए पी व्हिच इज इंसिडेंट ऑन द पोल ऑफ द मिरर द रिफ्लेक्टेड रे पी ए डैश आफ्टर गेटिंग रिफ्लेक्शन इट फॉलोज द लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन दैट इज एंगल ए पी बी इक्वल टू एंगल ए डैश पी बी डैश द टू रिफ्लेक्टेड रे मीन्स एम ए डैश आउट एम क्यू नहीं पार कि एम ए डैश नहीं पार और एंड पी ए डैश द मीटिंग पॉइंट ऑफ द टू रिफ्लेक्टेड रे इज ए डैश हियर ए डैश बी डैश इज द रियल इमेज ऑफ ऑब्जेक्ट ए बी ओके नेक्स्ट हमें कौन करवा वी विल वी यूज द कार्टेसियन साइन कन्वेंशन अकॉर्डिंग टू द कार्टेसियन साइन कन्वेंशन आम साइन कन्वेंशन रूल सब पढ़ी आसते कार्टेसियन साइन कन्वेंशन वी कैन राइट इट एज देख बीपी बीपी कौन हम ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हम कौन कहला पोल ऑफ द मिरर रू कंसीडर कर ऑब्जेक्ट जो प्रेजेंट अच्छी ताकि जितकी डिस्टेंस आम कौन ना ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ऑब्जेक्ट डिस्टेंस तो सिंपलाइज करवा यू इक्वल टू यू ओके देन बी डैश पी इज द इमेज डिस्टेंस भी आम सैन पर देवा आगे सिंबलाइज कर दूसरे कौन कौन इमेज डिस्टेंस भी देन फोकल लेंथ कौन हम द डिस्टेंस बिटवीन द पोल ऑफ द मिरर एंड प्रिंसिपल फोकस ऑफ द स्फेरिकल मिरर पी एफ फोकस आम कौट एफ पॉइंट रे पी एफ इक्वल टू फोकल लेंथ सिंबलाइज कर स्मॉल एफ देन सीपी इज योर कौन रेडियस ऑफ कर्वेचर रेडियस ऑफ कर्वेचर इज इक्वल टू आर है नेक्स्ट देख ए बी पी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यू यू मीन्स बी रु पी एत डिस्टेंस आम रहा आम कौन पढ़ी आसचे फर्स्ट पॉइंट थी साइन कन्वेंशन रे ऑल द डिस्टेंसेस आर मेजर्ड फ्रॉम द पोल ऑफ द मिरर सब डिस्टेंस आम कौट मेजर कर पोल ऑफ द मिरर रु मेजर कर डिस्टेंस मेजर्ड द डिस्टेंस मेजर्ड अगेंस्ट द डिस्टेंस मेजर्ड अगेंस्ट द डिरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे आर टेकन एज नेगेटिव आम पढ़ी आसलु जे जो डिस्टेंस गुड़ा आमर अगेंस्ट द इंसिडेंट रे डिरेक्शन अगेंस्ट आम मेजर करवा कौन ना नेगेटिव साइन ना तार देखिए जो आम ऑब्जेक्ट डिस्टेंसटा मेजर करुचे कौटू पोल रू मैंने कौन राइट रू लेफ्ट को जाऊँगी बट इंसिडेंट रे डायरेक्शन आम कौन लेफ्ट रू राइट को ऑपोजिट है आम कौन लिखा ये नेगेटिव साइन दबा माइनस यू है सिमिलरली इमेज डिस्टेंस आम कौन बी डैश पी मेजर कौट हम बी डैश रू तो मेजर हेनी पोल ऑफ द मिरर रू मेजर हम तो पोल ऑफ द मिरर रू इमेज को जो डिस्टेंस मेजर है कौन अगेंस्ट द डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे है आम कौन ना नेगेटिव साइन माइनस भी सिमिलरली फोकल लेंथ आम कौन हम राइट रू लेफ्ट को मेजर कराऊँगी नेगेटिव साइन एंड रेडियस ऑफ कर्वेचर आर कौन हम नेगेटिव साइन हम जाणीगला बीपी इक्वल टू ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दैट इज माइनस यू बी डैश पी माइनस भी पी एफ फोकल लेंथ माइनस एफ सीपी माइनस आर जाणीगला हाँ नेक्स्ट आसवा
नाउ ठीक है साइन कन्वेंशन चला परे नाउ ट्रायंगल ए बी सी एंड ट्रायंगल ए डैश बी डैश सी आर सिमिलर केमती सिमिलर है देख ये एंगल ए बी सी आम कौन 90 डिग्री हम है ये ए डैश बी डैश सी 90 डिग्री है ला? नेक्स्ट कौन एंगल ए सी बी एंगल ए डैश सी बी डैश कौन हम आम वर्टिकल अपोजिट एंगल मिनिमम आम दुटा कंडीशन दरकार दुटा ट्रायंगल सिमिलर है सिमिलारिटी कंडीशन जब सैटिस्फाई कर साइड्स शुड बी प्रोपोर्शनेट साइड आम कौन हम प्रोपोर्शनेट हम तो मुझे कौन लिखिपरि ट्रायंगल ए बी सी ए बी सी ट्रायंगल रु मुझे नेली ए बी डिवाइडेड बाय ट्रायंगल ए डैश बी डैश सी रु ने ए डैश बी डैश मस्ट बी इक्वल टू बी सी फ्रम ट्रायंगल ए बी सी डिवाइडेड बाय बी डैश सी जाणीगला इक्वल टू बी सी को कौन लिखिपरि बी सी देख बी सी को कौन लिखिपरि टोटल बीपी एठ बीपी माइनस सीपी बीपी माइनस सीपी डिवाइडेड बाय बी डैश सी को कौन लिखिपरि सीपी माइनस बी डैश पी सीपी माइनस बी डैश पी जानीला तेल कौन है ए बी डिवाइडेड बाय ए डैश बी डैश इक्वल टू बीपी माइनस सीपी इक्वल टू सीपी माइनस बी डैश पी हियर राइट ऑल दिस टर्म्स देख ये बीपी कौन थी माइनस यू माइनस सीपी सीपी इज योर माइनस आर ये कौन अच्छे बाहर आउट माइनस सैन अच्छी तेल कौन है माइनस माइनस प्लस डिवाइडेड बाय सीपी माइनस बी डैश पी सीपी इज योर माइनस बी डैश पी बी डैश पी इज योर माइनस भी बाहर आउट माइनस सैन अच्छी तेल प्लस होगा तो मुझे कौन लिखिपरि सीपी जगह माइनस आर प्लस भी हला ठीक अच्छे बीपी माइनस यू माइनस अफ माइनस प्लस आर देन सीपी माइनस बी डैश पी सीपी इज योर माइनस आर माइनस अफ माइनस भी हाँ ठीक अच्छे प्लस दिस इज योर इक्वेशन वन देख कौटे हाँ ये था ए बी डिवाइडेड बाय ए डैश बी डैश इक्वल टू माइनस यू प्लस आर डिवाइडेड बाय माइनस आर प्लस भी दिस इज योर इक्वेशन वन ओके नेक्स्ट ट्रायंगल इक्वल नेक्स्ट आम कौन ना देख ट्रायंगल ए बी पी ये लिखुची ट्रायंगल ए बी पी एंड ट्रायंगल ए डैश बी डैश पी ए डैश बी डैश पी है आम दुटा को कनसीडर करवा दोज आर सिमिलर ट्रायंगल है सिमिलर ट्रायंगल केमती सिमिलर है देख ए ट्रायंगल ए बी पी ट्रायंगल ए बी पी रे एंगल ए बी पी एंड एंगल ए डैश बी डैश पी एंगल के 90 डिग्री है एंड सेकेंड रिजन कौन ट्रायंगल ए पी बी सॉरी एंगल ए पी बी ए पी बी एंगल इक्वल टू ए डैश पी बी डैश एंगल हाउ ड्यू टू द लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन है तो ट्रायंगल ए पी बी इक्वल टू ट्रायंगल ए डैश पी बी डैश एंगल एंगल है तेल कौन है ट्रायंगल ए बी पी सिमिलर टू ट्रायंगल ए डैश बी डैश पी ट्रायंगल है देन कौन हम देख ए बी डिवाइडेड बाय ए डैश बी डैश इक्वल टू बीपी फ्रॉम ट्रायंगल ए बी पी डिवाइडेड बाय बी डैश पी व्हिच इज इक्वल टू बीपी इज योर माइनस यू डिवाइडेड बाय बी डैश पी इज योर माइनस भी तले कौन होला यू बाय भी तले ए बी डिवाइडेड बाय ए डैश बी डैश इक्वल टू यू बाय भी दिस इज योर इक्वेशन टू सेकेंड इक्वेशन देखो इक्वेशन वन इक्वेशन टू रे एलएचएस सेम अच्छी तले कौन हम आरएचएस मस्ट बी सेम आरएचएस को इक्वल करो मस्ट
माइनस यू प्लस आर डिवाइडेड बाय माइनस आर प्लस भी इक्वल टू यू बाय भी। अबे आम कौन करवा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर माइनस यु भी प्लस भी आर इक्वल टू माइनस यू आर प्लस यु भी। साइंट चेंज कर टू यु भी इक्वल टू यु आर प्लस भी आर है टू यु भी इक्वल टू यु आर प्लस भी आर। देन डिवाइड यु भी आर ऑन बोथ साइड्स ऑफ दिस इक्वेशन डिवाइडिंग यु भी आर ऑन बोथ साइड्स। डिवाइड करो यु भी आर टू यु भी डिवाइडेड बाय यु भी आर इक्वल टू यु आर डिवाइडेड बाय यु भी आर प्लस भी आर डिवाइडेड बाय यु भी आर। कौन हम ये यु भी कैंसल हो गया हियर यु आर कैंसल भी आर कैंसल तले रहला कौन वन बाय यु प्लस वन बाय भी इक्वल टू टू बाय आर है बट मैथमेटिकल रिलेशन इक्वेशन भी करेक्ट अच्छे बट मैथमेटिकल रिलेशनशिप आमर कौन थी रिलेशनशिप बिटवीन ऑब्जेक्ट डिस्टेंस इमेज डिस्टेंस एंड फोकल लेंथ। बट वी नो रेडियस ऑफ कर्वेचर आर इक्वल टू ट्वाइस ऑफ फोकल लेंथ आर इक्वल टू टू एफ। नाउ पुट दिस टू बाय टू एफ टू टू कैनसल्ड तेल कौन है वन बाय एफ है दिस इज योर मिरर फॉर्मूला फॉर कॉनकेव मिरर व्हेन प्रोड्यूसेस रियल इमेज। फॉर्मूला कौन है वन बाय यू प्लस वन बाय भी इक्वल टू वन बाय एफ। नेक्स्ट आम प्रूफ करवा देख डेरिवेशन ऑफ मिरर फॉर्मूला फॉर सेम कॉनकेव मिरर प्रोड्यूसिंग वर्चुअल इमेज।